प्रशांत महासागर में कोई बड़ा छेद नहीं है। हालांकि आप मारियाना ट्रेंच का जिक्र कर रहे होंगे, जो दुनिया के महासागरों का सबसे गहरा हिस्सा है। यह कोई गड्ढा नहीं बल्कि एक खाई है जो पश्चिमी प्रशांत महासागर में स्थित है। मारियाना ट्रेंच के सबसे गहरे बिंदु को चैलेंजर डीप के रूप में जाना जाता है, जिसकी अधिकतम झांत गहराई लगभग 10,240 मीटर 3677 फीट है। यह शाब्दिक छिद्र के बजाय एक आकर्षक भूवैज्ञानिक विशेषता है।